हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है द एएम मैकेनिकल चैनल में। मैं बात कर रहा हूँ भीड़, महाराष्ट्र, इंडिया से। दोस्तों, आज बात करेंगे हीरो स्प्लेंडर प्लस BS6 2021 के मॉडल के बारे में। इस गाड़ी के कस्टमर को लगता है कि इनके गाड़ी के कुछ सेंसर खराब है, इस वजह से इन्होंने हमें चेक करने के लिए कहा है। चलिए फिर दोस्तों, फटाफट से इसे चेक कर लेते हैं और देखते हैं इस गाड़ी के सेंसर एक्चुअली में खराब है या नहीं। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इस गाड़ी में कोई भी सेंसर की प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।